रात को सोते वक्त अगर आपके दांत आपस में घिसने की आवाज करते हैं या फिर सुबह उठते ही जॉ में पेन होता है, तो हो सकता है आपको एक कंडीशन हो जिसे कहते हैं ब्रॉक्सिज्म, यानी कि टीथ ग्राइंडिंग। ब्रॉक्सिज्म एक डेंटल या मस्कुलर प्रॉब्लम है जिसमें इंसान रोजाना या फिर रात को सोते वक्त अनजाने में दांत को घिसता है या फिर दबाता है, जिससे दांतों के सेप खराब होते हैं, जॉ में पेन शुरू हो जाता है और कभी-कभी हेडेक भी होता है। ब्रॉक्सिज्म के दो टाइप्स हैं, स्लीप ब्रॉक्सिज्म और अवेक ब्रॉक्सिज्म। स्लीप ब्रॉक्सिज्म तब होता है जब आप नींद में अपने दांत घिसते हैं, और अवेक ब्रॉक्सिज्म तब होता है जब आप स्ट्रेस में या फिर कंसंट्रेशन के टाइम या घबराहट में दांत दबा देते हैं। सबसे कॉमन रीजन है स्ट्रेस और एंजाइटी। और भी कुछ कॉमन रीजंस हो सकते हैं जैसे क्रूक टीथ यानी कि टेढ़े मेढ़े दांत, और इल फिटिंग डेंटल वर्क के बाद, और न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस, या फिर सर्टेन मेडिसिन जैसे एंटी डिप्रेसेंट्स हो गए, और ज़्यादा अल्कोहल और कैफीन के इंटेक के बाद। आपको ब्रॉक्सिज्म है या नहीं ये जानने के लिए सिम्टम्स पे ध्यान दीजिए, जैसे दांतों का धीरे-धीरे घिसना, और दांतों का क्रैक हो जाना, नींद डिस्टर्ब होना, जॉ में पेन और टाइटनेस रहना, और कभी-कभी सुबह उठने के बाद हेडेक होना, और ईयर पेन होना बिना कोई ईयर प्रॉब्लम के। अगर ब्रॉक्सिज्म अनट्रीटेड रहा तो दांतों की सेहत खराब हो सकती है, टूथ सेंसिटिविटी और गम इश्यूज हो सकते हैं, और जॉ प्रॉब्लम्स जैसे टीएमजे डिसऑर्डर्स भी हो सकती हैं। ट्रीटमेंट और मैनेजमेंट के लिए माउथ गार्ड या नाइट गार्ड, डेंटिस्ट एक कस्टमाइज्ड गार्ड देते हैं जो दांतों को आपस में घिसने से बचाता है। स्ट्रेस मैनेजमेंट, रिलैक्सेशन एक्सरसाइज, ब्रीदिंग एक्सरसाइज, योगा और मेडिटेशन हेल्पफुल रहते हैं। और डेंटल करेक्शन, अगर बाइट इश्यूज हैं तो डेंटिस्ट हेल्प कर सकते हैं। और लाइफस्टाइल चेंजेस जैसे अल्कोहल और कैफीन इंटेक को कम करना है, सोने के टाइम पे रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस कर सकते हैं। और लास्टली फिजियोथेरेपी एक्सरसाइजेस जॉ मसल्स को रिलैक्स करने के लिए होते हैं। इसके बारे में डिटेल में हम समझेंगे अब। फर्स्ट एक्सरसाइज है जॉ रिलैक्सेशन। इसमें अपने जॉ को हल्के से ओपन कीजिए, 5 to 10 सेकेंड रिलैक्स रखिए और जेंटली क्लोज कर दीजिए ऐसे। नेक्स्ट है गोल्डफिश एक्सरसाइज पार्शियल। इसमें आप टंग को पैलेट पे टच कीजिए, एक हाथ यहाँ चिन पे रखिए और एक हाथ टीएमजे के पास यहाँ पे, और जॉ को हल्की सी ओपन कीजिए फिर क्लोज कीजिए। ऐसे 6 से 10 बारी कर सकते हैं दिन भर में, 5 से 6 सेट तक। ट्राई करके देखते हैं। ये एक्सरसाइज टीएमजे मूवमेंट को कंट्रोल करती है और स्ट्रेंथन भी करती है। अब आते हैं गोल्डफिश एक्सरसाइज फुल पे। इसमें सेम पोजीशन रहेगा ऐसे, और माउथ को फुल ओपन करना है फिर क्लोज करना है। रिपीटेशन और सेट्स भी सेम ही रहेंगे। नेक्स्ट है एडवांस्ड गोल्डफिश एक्सरसाइज। इसमें आप अपने थंब को चिन के नीचे रखेंगे ऐसे, और जब आप माउथ ओपन करेंगे तो थंब से रेजिस्टेंस देना है जैसे। ये भी आप 6 to 10 रिपीटेशन तक कर सकते हैं, 1 से 2 सेट डेली। अब आते हैं टंग एक्सरसाइजेस पे। फर्स्ट है टंग रेस्टिंग पोजीशन। जो जीभ की जो टिप है उसको दांत के पीछे पैलेट के ऊपर रेस्ट करके रखेंगे। ये पोजीशन से टीएमजे पे कम प्रेशर पड़ता है और टीएमजे रिलैक्स्ड रहता है, और जो टीथ ग्राइंडिंग है वो उसकी टेंडेंसी भी कम हो जाती है। नेक्स्ट है टंग पुश एक्सरसाइज। इसमें आप अपने टंग को ऊपर पैलेट पे रखिए और हल्की सी प्रेशर दीजिए 5 to 10 सेकेंड तक।
इसको आप 6 to 10 रिपीटेशन तक कर सकते हैं, दिन भर में 2 से 3 सेट तक कर सकते हैं। लास्ट है टंग स्लाइड। इसमें आप टंग को पैलेट पे रखिए और धीरे धीरे पीछे स्लाइड कीजिए ऐसे। इससे टंग और जॉ रिलैक्स होते हैं और स्ट्रेच होते हैं। हार्ड फूड और स्टिकी फूड को अवॉइड कीजिए, जैसे च्युइंगम हो गए, इससे जॉ पे प्रेशर पड़ता है। और स्लीपिंग पोजीशन एडजस्ट कीजिए और अगर ज़रूरत पड़े तो फिर हॉट कंप्रेस जॉ पे यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप या आपके फैमिली मेंबर्स रात को दांत घिसते हैं तो इसे इग्नोर मत कीजिए, डेंटिस्ट या फिजियोथेरेपिस्ट से कंसल्ट कर लीजिए और ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दीजिए। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।